إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفا ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم حاضرین، عزیز ماں اور بہنوں، انسانی زندگی میں بہت سارے خطرات ایسے ہیں جو اندیکھے ہیں، یا وہ خطرات ایسے ہیں کہ انسان چاہ کر بھی اس پر قابو نہیں پا سکتا. تو ہمارا دین جو ایک کامل اور مکمل ہے، اللہ نے اندیکھے خطرات یا اندیکھی مخلوق، ان کی طرف سے پہنچنے والے شرور، ان تمام چیزوں کی حفاظت کے لیے ہمیں دعا اور اذکار کی شکل میں بہت ساری چیزیں عنایت کی، بلکہ ہماری ضرورت سے کہیں زیادہ. انسان جتنا چاہ سکتا تھا، سوچ سکتا تھا، اسے اپنی ضرورت کا احساس ہو سکتا تھا، ان تمام چیزوں سے بڑھ کر اللہ نے ہم کو عطا کیے. یہی وجہ ہے کہ جب ایک صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ آپ مجھے کچھ نصیحت کیجئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسند احمد کی روایت، رطب لسانک بذکر اللہ، اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر و تازہ رکھو، ہمیشہ اللہ کے ذکروں میں رہنا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ آپ گھر سے نکلتے ہیں تو دعا، باہر نکلیں تو دعا، قضاء حاجت کے لیے جاتے ہیں، باہر نکلتے ہیں، مسجد میں جانا، باہر نکلنا، حالانکہ مسجد میں انسان آتا ہی اللہ کے ذکر کے لیے، نماز کے لیے، قرآن مجید کی تلاوت کے لیے، لیکن وہاں پر بھی دعا ہے. بازار میں جا رہے ہیں، دعا ہے. ہر چیز کے لیے شریعت نے دعا بتائی. اور اس دعا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان محتاج ہے تبھی تو وہ دعا مانگ رہا ہے. انسان کہیں پر بھی بے نیاز گنی نہیں ہے. اور دعا کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ بندہ ہر معاملے میں اللہ کا محتاج ہے. تو ہمیں ہر جگہ اللہ سے دعا مانگنا ہے. اسی طرح تمام دعاؤں کے ساتھ ایک بہت اہم چیز صبح و شام کے اذکار ہوتے ہیں. صبح و شام کے اذکار بہت تفصیل کے ساتھ قرآن و حدیث کے اندر آئے ہوئے ہیں، لیکن میں ان میں سے چند اذکار کے تعلق سے اہمیت بتانا چاہتا ہوں کہ ان دعاؤں کو جب ہم پڑھتے ہیں اس کا معنی اور مفہوم کیا ہے، اور یہ ہمارے کن آنے والے خطرات سے متعلق ہمیں محفوظ رکھنے کے متعلق ہے. صبح شام کے اذکار میں آپ دیکھیے، سب سے پہلی چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتائی ہے، آیت الکرسی، قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوال کیا، مسلم کی روایت، کہ ابل منذر، حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت تھی، کہا یا ابل منذر ای آیت من کتاب اللہ معک اعظم، کہ ابو المنذر یہ بتاؤ اللہ کی کتاب میں سب سے عظیم ترین آیت تمہارے نزدیک کون سی ہے. تو انہوں نے کہا، جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ تین مرتبہ سوال کیا، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، وہ آیت آیت الکرسی ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، فضرب فی صدری، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے کے پر مانا یعنی مبارک باد دی.
हमारे यहाँ उमूमी तौर के पर अगर बच्चा अच्छे सवाल का जवाब देता है बेहतरीन तरीके से, हम उसकी पीठ थपथपाते हैं? नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका सीना थपथपाना है, इसलिए कि मखज़ने इल्म यानी जहाँ से इंसान का इल्म निकलता है, जहाँ इल्म का ख़जाना है वो उसका सीना है। हुफ्फाज के बारे में क्या कहा जाता है कि उन्होंने अपने सीने के अंदर कुरान मजीद को महफूज रखा है, यानी मखज़ने इल्म इल्म को महफूज रखने की जगह सीना होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सीने के पर मुबारकबाद दी और कहा लियहनिकल इल्म अबुल मुंज़िर, अबुल मुंज़िर तुम्हें इल्म मुबारक हो, शाबाशी यानी एक अच्छे सवाल के बेहतरीन जवाब के पर शाबाशी दी जाए, हौसला अफजाई की जाए। अब यहाँ इसके पर गौर कीजिए कि कुरान मजीद की तमाम आयतें अपने नज़दीक जामईयत और मानवियत इफादियत के अतबार से सारी चीज़ें अपनी जगह के पर अहमियत रखती हैं, लेकिन इन तमाम आयतों के अंदर कुरान मजीद की एक आयत का इंतखाब करना जो सबसे अजीम आयत हो, ये वही शख्स तलाश कर सकता है जो कुरान मजीद के पर गहरा तदब्बुर करता है, उसके बगैर ये नामुमकिन है। सिर्फ कुरान को पढ़ने के बाद और उसके माना और मफहूम से आगाही के बगैर कोई शख्स कुरान मजीद की अजीम तरीन आयत को नहीं समझ सकता है, ना उसे कुरान मजीद के अंदर से निकाल सकता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सवाल किससे किया? हजरत उबै बिन काब रज़ियल्लाहु ताला से, किसी और से नहीं। हर कोई अपने अपने फील्ड का और अपने अपने मैदान का माहिर होता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला की फजीलत, उनका मकाम अपनी जगह पर, हज़रत उमर फारूक, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अली, तमाम सहाबा का मकाम अपनी जगह पर, लेकिन एक एजाज़ हज़रत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह तआला को जो मिला जो तमाम असहाब किराम से जुदा था, कि कुरान की बुनियाद पर अल्लाह ने उन्हें वो फजीलत अता की जो दीगर असहाब किराम को नहीं मिल पाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुखारी के रिवायत, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर सूरह बय्यिना का नुज़ूल हुआ, लम यकुनिल लदीना कफरु मिन अहलिल किताब, हजरत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह तआला को आप बुलाए और बुलाने के बाद इस सूरह की उन पर तिलावत की और उसके बाद कहा इन्नल्लाह अमरनी, अल्लाह ने मुझे इस सूरह को तुम्हारे पर तिलावत करने का हुक्म दिया है। हजरत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह तआला रो पड़े और कहा अल्लाहु सम्मानी, अल्लाह ने मेरा नाम लिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हाँ, फबका, रोने लग गए। सोचिए वो खालिक मखलूक जिसके नाम की तस्बीह हम्द व सना सुबह शाम कर रही है, वो खालिक अपनी मखलूक में से एक बंदे का नाम इस बुनियाद के पर ले रहा है कि वो कुरान मजीद से अपने आप को जोड़े रखे हुए, ये एजाज़ हजरत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह तआला को मिला। तो ये आयतुल कुर्सी की फजीलत कुरान मजीद की तमाम आयतों में सबसे अजीम आयत है और इसकी अजमत की बुनियाद है अल्लाह तबारक व तआला के ताल्लुक से वो बयानात अस्मा व सिफात, ख़ास तौर से इस सूरह इस आयत के अखीर में अल्लाह के दो सिफाती नामों का तस्करा है, एक अली और एक अजीम। अली का मतलब होता है बुलंद, अजीम का मतलब होता है बुजुर्गी वाला। तो अल्लाह तबारक व तआला का ये दो नाम इस आयत के अखीर में बयान किया गया है और आप पूरी आयत देखिए तौहीद के पर मबनी है और यही दरअसल इस्लाम का सरमाया है और तमाम मोमिनों का सरमाया जो दुनिया और आखरत के लिए ज़रूरी है। यही वजह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से सहाबा बयान करते हैं कि आप हमें कुरान मजीद की तिलावत इन तमाम चीज़ों से पहले ईमान सिखाया करते थे, अकीदा सिखाया करते थे। और हमारे यहाँ पर भी बच्चों के बारे में खुसूसी तवज्जो देना चाहिए कि उन्हें कुरान और इन सारी तालीम से पहले अकीदे की तालीम दीजिए, यह हमारी शान है। इसका मतलब ये नहीं कि आप कुरान मजीद मत पढ़ाइए, पढ़ाइए वो ज़रूरी है, लेकिन बताना मकसूद ये है कि तरजीह किसको दी जाए। जैसा कि दावत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज, ज़कात, रोज़ा इन तमाम चीज़ों से पहले हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला को क्या कहा था, सबसे पहले जिस बात की तरफ दावत दोगे वो ये होगी शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मैं अल्लाह का रसूल हूँ। पहले तौहीद। हालांकि किन लोगों की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको भेजा? जो अहले किताब है, जो पहले से अल्लाह पर ईमान रखते हैं लेकिन ईमान के अंदर खलल है, ईमान के अंदर खराबी है। इसी बुनियाद पर हम कहते हैं कि मुसलमानों के दरमियान भी तौहीद के बारे में सबसे ज़्यादा चर्चा होनी चाहिए, अकीदे के बाब में सबसे ज़्यादा मेहनत होना चाहिए। आज भी आप देखिए अरब के अंदर खुसूसी तौर के पर मसाजिद के अंदर जो एहतमाम किया जाता है वो दुरूस का एहतमाम होता है। वहाँ पर आपको बड़े बड़े जलसे और कॉन्फ्रेंसें नहीं मिलेगी लेकिन हर साल लाखों की तादाद में मुसलमान होते हैं। दरअसल फील्ड के पर, मैदान के पर मेहनत का नतीजा है।
हमारे यहाँ कॉन्फ्रेंस से बड़े बड़े जलसे करके हम समझ लेते हैं कि हमने इस्लाम की जिम्मेदारी और फरीजे को अदा कर लिया, वो ठीक है अपनी जगह पर उसकी अहमियत, लेकिन ग्राउंड के पर एक एक फर्द के पर जो मेहनत होती है वो सबसे ज़्यादा अहमियत रखती है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला इन्हें जहाँ बहुत बड़ी बहुत सारी फजीलतें हासिल है, वहाँ पर एक बड़ी फजीलत ये है इन्हीं की कन्विंसिंग और समझाने और दावत देने की बुनियाद के पर अशरे मुबशरा में से अक्सर लोगों ने इस्लाम को कबूल किया, चाहे वो तलहा हो, ज़ुबैर हो, हज़रत उस्मान गनी हो, तमाम के तमाम लोगों ने इन्हीं की दावत के पर इस्लाम कबूल किया। जब तक कन्विंसिंग नहीं होगी, समझाया नहीं जाएगा, तब तक इंसान के ज़हन व दिमाग के दरीचे नहीं खुलेंगे, उसके ज़हन व दिमाग के अंदर जो एतराज़ात हैं, शकूक व शुबहात हैं, वो ख़त्म नहीं होंगे। तो बहुत अहम चीज़ होती है शकूक व शुबहात, इन तमाम चीज़ों का खात्मा। बहरहाल ये दावत दावत तौहीद को सबसे ज़्यादा अहमियत दी जाए। बड़ी बड़ी किताबें आप देखिए कि अकीदे से मुतालिक पढ़ाई जा रही है, चाहे शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहिमहुल्लाह की हो या देकर हमारे असलाफ की, बड़ी बड़ी अकीदे की किताबों को ख़ास तौर से मसाजिद के अंदर हफ्तावारी हो, रोज़ाना हो, उसका एहतमाम किया जाता है। तो ये बहुत अहम चीज़ के तमाम उमूर से पहले हमें ईमान और अकीदे के बारे में जानना चाहिए। आयतुल कुर्सी, इसे फजीलत जो अता की गई दरअसल तौहीद की बुनियाद पर है, तौहीद के बगैर इस आयत की कोई फजीलत नहीं। सारी चीज़ें आप देखिए अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद से मुतालिक बयान की गई हैं, और जिसका अकीदा और जिसकी तौहीद दुरुस्त हो उसके सारे मामलात इंशाअल्लाह दुरुस्त होंगे। अगर हमारे मामलात के अंदर खराबी पाई जाती है तो लाजमी तौर के पर अकीदे के अंदर भी झोल है, उसके बगैर मामलात के अंदर खराबी नहीं पैदा हो सकती। जितना अकीदा मजबूत होगा उतने मामलात बेहतर होने वाले हैं। यही वजह है कि कुरान मजीद में दो चीज़ों को बार बार बयान किया जाता है, एक है ईमान बिल्लाह और दूसरे ईमान बिल आखिरा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी देखिए, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, के जो अल्लाह पर और आखरत के दिन के पर ईमान रखता है, जगह जगह आपको मिलेगा। बुखारी की रिवायत में भी समाजी मसला बयान कर रहे हैं, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फला युदिजारा, के जो अल्लाह और आखरत के दिन पर ईमान रखता है वह अपने पड़ोसी को तकलीफ ना दे। मसला समाजी है लेकिन उसे अकीदे से ईमान से जोड़ दिया गया, इसलिए कि उसका ईमान उसका अकीदा सही होगा वो पड़ोसी को तकलीफ नहीं देगा। ये बात बिल्कुल वाज है, वो अल्लाह से डरेगा कि अगर मैं तकलीफ दे रहा हूँ, अगर मैं कोई गलत काम कर रहा हूँ तो दुनिया में अगर मुझे कोई पकड़ने वाला नहीं है तो आखरत में अल्लाह मुझे पकड़ने वाला है, आखरत में मुझे इसका जवाब देना है। अल्लाह पर ईमान से इंसान का अकीदा सही होता है और आखरत के पर ईमान से उसके मामलात की इस्लाह होती है कि अगर मैं कोई गलत काम कर रहा हूँ तो आखरत में इन तमाम उमूर के बारे में अल्लाह को जवाब देना होगा। ये दरअसल अकीदे की अच्छाइयाँ हैं, खूबियाँ हैं। अगर सही तौर पर बंदा इन तमाम चीज़ों के बारे में इल्म और यकीन रखे, बगैर शरायत के कोई चीज़ अपनी जगह पर मुकम्मल नहीं होती। जैसा कि नमाज, ये बगैर वजू के मानी ही नहीं जाएगी, इसी तरह हमारा ईमान, हमारा अकीदा, कोई भी चीज़ हो, दुआ हो, जब तक उसकी शरायत यानी उसको समझना, उसके पर अमल करना, उसके जो तकाजे उसको पूरा करना, ये तमाम चीज़ें जब नहीं पाई जाएगी तो ये चीज़ें अपनी जगह पर मुकम्मल नहीं होगी। जैसा कि नमाज बगैर वजू के मुकम्मल नहीं होती है, तो अगर हम सिर्फ अकीदे की बातें कर रहे हैं, आयतुल कुर्सी पढ़ रहे, उसे समझ नहीं रहे उसके माना और मफहूम तकाजे को, जैसा कि बहुत सारे लोग हमारे दरमियान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हैं लेकिन उसके तकाजे को पूरा नहीं करते, ना उसकी शरायत को पूरा करते हैं, ना उसके बारे में इल्म हासिल करते हैं। कुरान कहता है फ़ालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, इल्म हासिल करो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। पहले इल्म हासिल करो कि आखिर अल्लाह के सिवा माबूद कोई भी नहीं है, इसका मतलब क्या है, उसके बाद आगे सोचिएगा कि अल्लाह हमारी कुछ चीज़ों को पूरा करने वाला है। ये दुआ के अंदर भी है, कुरान मजीद की तिलावत तमाम उम्र के अंदर, जब तक उसके शरायत, उसके तकादे, उसके बारे में जो इल्म होना चाहिए, ये तमाम चीज़ें अगर नहीं पाई जाएगी तो अपनी जगह पर ये चीज़ें फ़ायदेमंद सूदमंद नहीं होगी। आयतुल कुर्सी, उसके बाद तीन अहम सूरतें जिसे मुआवज़ात कहा जाता है। मुआवज़ातैन जब कहा जाता है उसमें दो सूरतें आती हैं, सूरह फलक, सूरह नास, लेकिन जब मुआवज़ात कहा जाता है तो उसमें तीन सूरतें आती हैं, सूरह इख़लास, सूरह फलक, सूरह नास। तो तीन सूरतों को सुबह शाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ने का हुक्म दिया। उसमें भी पहली सूरह अल्लाह की तौहीद, अल्लाह के तारुफ़ के पर है, जहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत, बेनियाज़ी, समदियत का तज़किरा है,
जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद का एक तिहाई हिस्सा वन थर्ड करार दिया, ये उसमें तौहीद के मसाइल को बयान करने की बुनियाद के पर है। उसके बाद दो सूरतें दरअसल इंसानी ज़िंदगी के अंदर आने वाले ख़तरात से मुतालिक है। सूरह फलक, इसके अंदर पनाह तलब की जा रही है मखलूक में जितने हैं, मिन शर मा खलक, अल्लाह तूने जितनी मखलूक पैदा की है उन तमाम के शर से, चाहे वो इंसान हो, जिन्नात हो, मूसी जानवर हो, दरिंदा हो या कोई जानवर हो, तमाम चीज़ों के शर से पनाह तलब की जा रही है। और ये कभी भी हो सकता है। इंसानों से हमें कितने खतरात हर किसी को अच्छे तरीके से पता है। वो खतरात जो हमें माली एतबार से होते हैं, वो खतरात जो हमारे जिस्मानी एतबार से होते हैं, और सबसे बड़ा खतरा हमारे अकीदे, हमारे ईमान का है कि अगर हम किसी ऐसी महफिल, किसी ऐसे दोस्त हो, किसी ऐसे माहौल के अंदर रह रहे हैं जहां पर हमारा ईमान, हमारा अकीदा खतरे में पड़ता हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात कही कि तुम्हारा चूल्हा किसी गैर मुस्लिम के चूल्हे के सामने नहीं होना चाहिए, इसका मतलब वही है कि हमारे बच्चों के पर, हमारे देकर अहबाब के पर वो असरात पड़ेंगे जो वो करते हैं। और ये कोई बईद बात नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आमन्ना व सद्दक़ना, हम उसके पर ईमान रखते हैं, उसकी तस्दीक करते हैं, बल्कि इसके असरात ख़ास तौर से देखिए उन बच्चों के पर जो गैर मुस्लिम इलाकों के अंदर रहते हैं। कितने बच्चे आपको ऐसे मिलेंगे, हकीकी वाक़यात बयान कर रहा हूँ, जो गणपति के जुलूस के अंदर नाचते हुए नजर आते हैं। बिला तफरीक मैं कह रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि इसमें अगर कोई अहले हदीस है तो बचा हुआ है। अगर एक अहले हदीस भी इन लोगों के दरमियान हैं तो वो यकीनन इस तरह के मामलात के अंदर मुलविस होता है, इसलिए कि वो अकीदे से सही तौर के पर वाकिफ नहीं होता या अकीदे के बारे में उसको पढ़ाया नहीं गया। जिस कदर दूरियां पाई जाती है उस कदर बिगाड़ नजर आता है। अभी हमारे यहाँ एक वाक्य आया, लोग जब अकीदे को, दीन के अहकाम को नहीं समझेंगे तो किस चोर दरवाजे से वो गलत काम करेंगे कुछ पता नहीं है। एक आदमी है, अल्लाह ने उसको नवाजा है, नवाजने के बाद वो क्या किया कि कुछ लोगों को घर दे दिया खरीद कर। ठीक है, आप घर ले लीजिएगा, मैं तुम्हें घर बनाकर दे रहा हूँ, अपनी तरफ से बनाकर दे रहा है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन वो क्या कर रहा है, जब तक आप इस घर में रहेंगे ठीक है, लेकिन एक काम कीजिएगा, जो सामान मैं आपसे खरीद रहा हूँ वो ताजिर है और उन्हीं लोगों को घर बनाकर दे रहा है जिससे उसके कारोबार वाबस्ता है। अब जो चीज़ वो दूसरे लोगों से 50 रुपए किलो लेता है, इन लोगों से वो 30 रुपए 40 रुपए किलो लेता है। अब ये मजबूर हैं, उसके एहसान तले दबे हुए हैं, तो अपनी चीज़ों को इसके पास लाकर मजबूरी है, उसी को देना होता है। अकेला व्यापारी है, एक तरफ वो एहसान कर रहा है लेकिन दूसरी तरफ अपने एहसान का नाजायज़ फ़ायदा भी उठा रहा है। ये तो वही बात हुई ना, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी रिवायत है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला फरमाते कि कुल क़र्ज़िन जर्रा मनफ़अतन फ़हुवा रिबा, हर वो कर्ज जो फायदा लेकर आए सूद है। यानी चोर दरवाजे से सूद की शक्लों को इख्तियार कर लिया गया है, ये होता है। इसीलिए दीन, अकीदा, इन तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। ऐसे माहौल के अंदर रहना जहाँ पर हमारे ईमान, हमारे अकीदे के लिए खतरात हो, दीन के लिए खतरात हो, महफूज रहना चाहिए, इन सारी चीज़ों से बचना चाहिए। तो यहाँ सूरह फलक के अंदर, सूरह नास के अंदर आप देखिए कि अल्लाह ने सूरह फलक के अंदर सिर्फ एक ही सिफत बयान की, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, तमाम चीज़ों को फाड़ने वाले रब, इसकी पनाह तलब की जा रही है। किससे? तमाम मखलूक के शर से, जादूगरनियों के जादू करने की बुनियाद के पर, हसद करने वाले के हसद की बुनियाद के पर, बहुत सारी चीज़ों से पनाह तलब की गई। लेकिन जब लोगों के वसों से, इन तमाम चीज़ों से बचने की बात आई तो अल्लाह ने अपने तीन सिफाती नामों का तस्करा किया। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन्नास, इलाहिन्नास, मिन शर्रिल वसवास, वसवसों से बचना। जब इससे बचाव का मामला आया तो अल्लाह के तीन सिफाती नामों का तस्करा किया गया। इससे मालूम होता है कि वसवसा कितना खतरनाक होता है। एक आदमी आता है, चाहे वो शैतान हो, मिनल जिन्नति वन्नास दोनों का तस्करा है, चाहे वो जिन्नातों में से हो या तो इंसानों में से हो, वसवसा डालने वाले, ज़हनो दिमाग को गुमराह करने वाले। आज आप देखिएगा, शुकूक और शुबहात की बुनियाद के पर इंसान के अकीदे को बिगाड़ दिया जाता है। आज हमारे दरमियान सोशल मीडिया पे वो चीज़ें मिलती है, चाहे वो इंजीनियर अली मिर्ज़ा की बात कीजिए, हमारे दरमियान रहने वाले बहुत सारे लोगों की बात कीजिए, आसानी के साथ लोग गुमराह हो जाते हैं। नाउज़ बिल्ला, वो इतनी बड़ी बात कर रहा है, इतना बड़ा जाहिल अपने आप को अल्लामा बताता है, जिसे कुरान सही तौर पर पढ़ना नहीं आता, हदीस सही तौर पर नहीं आती है, वो बैठे बैठे धड़ल्ले के साथ क्या कहता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ने इख्तियार दिया
कि आप दुनिया पसंद करते हैं या तो अल्लाह तबारक व तआला के पास की नेमत है। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाबे किराम के दरमियान कहा कि अल्लाह ने एक बंदे को इख्तियार दिया कि वो दुनिया की जो चीज़ें वो लेना चाहता है, दुनिया में रहना चाहता है, या अल्लाह के पास की जो नेमतें उसका इंतखाब करता है। तो उसने अल्लाह के पास की नेमतों का इंतखाब किया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रो पड़े। लोगों ने कहा देखो अल्लाह के रसूल एक आदमी की बात बयान कर रहे हैं और अबू बकर सिद्दीक रोने लग गए, इसमें रोने वाली क्या बात है। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद मालूम हुआ कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सबसे ज़्यादा समझदार थे, इसलिए कि जिस बंदे को इख्तियार दिया गया वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। और कुछ ही दिनों के बाद जब आपकी वफ़ात हुई तो इसका मतलब वाज़ेह था कि आपने अल्लाह के पास की नेमतों को पसंद किया था। आपने दुआ पढ़ते हुए कहा था ना, आखिरी जुमला यही था, वअल्हिक़नी बिर्रफ़ीक़िल आला, कि अल्लाह मुझे रफ़ीक आला बुलंद तरीन दोस्तों के साथ मेरा हश्रकन उन लोगों से मुझे मिला दे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार दिया गया। ये कहता है कि अगर नबी को इख्तियार दिया गया, नबी मुझसे मशवरा लेते तो मैं कहता कि नहीं, आप कुछ दिन और दुनिया में रहिए, उसके बाद आप जाइएगा। नाउज़ बिल्लाह, ये नबी को मशवरा देगा? इसका ईमान और इसका तजुर्बा इतना बढ़ चुका है नाउज़ बिल्लाह, कि जाहिल जिसका अकीदे का पता नहीं, जिसे हदीस के बारे में इल्म नहीं और लोग उसकी क्लिप्स सुनते हैं फॉरवर्ड कहते हैं नाउज़ बिल्लाह, वो इतनी बड़ी बात कहता है कि जन्नत में जाने के बाद अहले जन्नत मिनी खुदा बन जाएंगे। मिनी खुदा का मतलब क्या होता है कि जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला हमेशा जिंदा रहेगा, हमेशा उसको कभी मौत आने वाली नहीं, ये जन्नतियों के अंदर भी वो चीज़ें पैदा हो जाएगी, वो भी उसके बाद कभी मरेंगे नहीं, उन्हें मौत नहीं आने वाली, हमेशा की ज़िंदगी मिल जाएगी। ये ओट पटांग बात है। ये वही लोग कहते हैं जिन्हें अपने ईमान अपने अकीदे के बारे में इल्म नहीं होता, बे उस्तादे होते हैं, यानी जिन लोगों ने उस्तादों से इल्म हासिल नहीं किया, जैसा कि हमारे असलाफ का तरीका रहा है। असहाबे किराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म हासिल किया, उसके बाद ये सिलसिला जारी रहा। उस्तादों के जरिए इल्म हासिल करना, माहिरीन के जरिए जो फन के माहिरीन होते हैं, तो इंसान की खता गुमराही के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। और बगैर उस्तादों के इल्म हासिल करने वाले इसी तरह उम्मत के दरमियान गुमराहियां पैदा करते रहते हैं। तो ये वसवसवा है, बहुत सारी तरीके बहुत सारी शक्लों में हमारे दरमियान आते रहते हैं। तो ये दो अहम सूरतें थी। उसके अलावा सैयदुल इस्तिगफार, इंसानी ज़िंदगी में इस्तिगफार की अहमियत कितनी ज़्यादा है हर कोई जानता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुल्लु बनी आदम खत्ता, तमाम औलाद आदम बहुत खताकार है। ऐसा नहीं है कि थोड़ी मोटी मोड़ी गलतियाँ, बहुत सारी गलतियाँ करने वाले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा खत्ता, बहुत गलती करने वाले, जिसकी तुम उठाकर देखो वो खताकार। अब यहाँ लोगों ने अपने आप को बड़ा बनाने के लिए काम किया। खुद अगर अपने आप को लोगों के दरमियान मशहूर नहीं कर सकते, इज्जत हासिल नहीं कर सकते, तो अपने से बड़े जो इल्म में रुतबे में मकाम में है उनकी टांग खींचो, ताकि अपने आप को नुमाया कर सको। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो समाजी तौर के पर उसूल जाब्ते बयान किए, मैं कभी मौका रहा तो उसके पर आप सूरह हुजरात पढ़िएगा, कि हमारी मुआशरती ज़िंदगी के ऐसे उसूल और जाब्ते जिसके मुताबिक हर मोमिन को अमल करना चाहिए। अगर हम चाहते हैं कि एक मिसाली मुआशरा इस्लामी मुआशरा वजूद में आए, तो सूरह हुजरात पढ़िएगा, क्या तहकीक और क्या तरतीब बयान की गई है। सबसे पहली और बुनियादी चीज़ उसके अंदर बयान की गई है, इन जाकुम फासिकुम बिनबा इन फतबयनु, एक फासिक जब तुम्हारे पास खबर लेकर आता है तहकीक करो, बगैर तहकीक के मामलात नहीं। उसने आकर कहा आपने ईमान लेकर आ गए, ऐसा चलता नहीं है, हमारे यहाँ तहकीक का मिसाल दिया गया है। बहरहाल ये सारे मुआशरती उसूल हैं, जब तक इन सारे उसूलों के पर अमल नहीं होगा हमारी मुआशरती ज़िंदगी की इस्लाह होने वाली नहीं है। इस्तिगफार बहुत अहमियत रखता है, लेकिन याद रखिएगा कि अगर कोई खता अगर किसी गलती का ताल्लुक अल्लाह नहीं बल्कि बंदों से मुतालिक है, तो ऐसा नहीं है कि हम अल्लाह से इस्तिगफार करते रहें, सैयदुल इस्तिगफार पढ़ते रहें, अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता खलक्तनी, कुछ होने वाला नहीं है। जब तक के बंदों से माफी तलाफी नहीं हो जाती, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खिदमत गुजार के ताल्लुक से कहा था, नबी की खिदमत कर रहा है और उसी दौरान एक तीर आकर लगता है, वफात हो जाती है। लोगों ने कहा कितनी बेहतरीन मौत है, नबी की खिदमत करते हुए वफात हुई शहादत की, इससे बढ़कर क्या एहसास हो सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, वो जहन्नमी है। सहाबा हैरान हो गए, नबी की खिदमत कर रहा है, शहादत की मौत है, उसके बाद जहन्नमी। जब उसके सामान की तलाशी ली गई तो पता ये चला
कि एक चादर जो के चंद दिरहमों की थी, उसने माले गनीमत को तकसीम करने से पहले ही चोरी कर ली थी। अब बताइए कि अवामुन नास, जो पूरी जमात का, पूरी कौम का सरमाया होता है, उसमें से खुर्द बुर्द करने के नतीजे में नबी की खिदमत शहादत की मौत उसके पर पर्दा नहीं डाल सकती है। तो सोचिएगा कि अवाम की अगर लाखों करोड़ों अरबों की प्रॉपर्टी अगर हम इसे जब्त कर लेते हैं तो उसके बाद ये सोचे कि हमने बहुत बड़ा काम कर दिया है, मुमकिन है? नहीं। तो ये बहुत अहम चीज़ें होती है कि अगर हुकूकुल इबाद से मुतालिक कोताहियाँ हैं, जब तक बंदों को वो सारी चीज़ें नहीं लौटाई जाएगी तब तक मामला हल होने वाले नहीं है। आखिरत में अगर सींग वाली बकरी ने बगैर सींग वाली को मारा है, अल्लाह बगैर सींग वाली को सींग देगा ताकि अपना इंतकाम, अपना बदला ले सके। यहाँ लोग धड़ल्ले के साथ कहते हैं, चल तू अपनी कब्रों में जाएगा, मैं अपनी कब्रों में जाऊँगा, अपना देख। तो क्या इस तरह कहने से मामला हल हो जाएंगे कि मैं अपनी कब्रों में जाऊँगा, तू अपनी कब्रों में जाएगा, अल्लाह छोड़ देगा? नहीं, ये ऐसा तो नहीं है कि तुम्हारे इस तरह कहने की बुनियाद पर लोग तुम्हें पारसा समझने लगेंगे, छोड़ दिया जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफा से चंद रोज़ कब ये वाक़या बयान करते हुए रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि एक नबी, और वो नबी सैयदुल अंबिया, तमाम नबियों का सरदार, ये अपने आप को मिंबर के पर पेश करते हैं और कहते हैं कि अगर मैंने किसी के साथ जुल्म किया, मेरा कुछ लेना देना रह गया है, या मेरी जात से किसी को तकलीफ पहुंची है, आज मैं यहां मौजूद हूं, वो अपना इंतकाम, अपना बदला ले ले। एक सहाबी खड़े थे कि अल्लाह के रसूल, मेरे 3 दिरहम आपकी तरफ बाकी थे। अल्लाह के रसूल ने फौरन हजरत फजल बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से कहा, इसका कर्ज अदा कर दिया जाए। आपने तहकीक नहीं की, इसलिए कि मामला पैसे का, लेन देन का था, कि तुम्हारे पास क्या प्रूफ है, मैंने कब लिया था? जैसे ही कहा, फौरी तौर के पर आपने अदा कर दिया कि कहीं ऐसा ना हो कि वो मेरे जिम्मे रह जाए और आखरत में अल्लाह मुझसे सवाल करे तो मैं क्या जवाब दूंगा। हुकूकुल इबाद के मामलात इतने अहम होते हैं। तो सईदुल इस्तिगफार यकीनी बात है कि हमारे गुनाहों की मगफिरत और बख्शिश का जरिया है और अल्लाह गफूर है, रहीम है। लेकिन ये बात याद रखिएगा, बंदों से मुतालिक अगर हुकूक है तो अल्लाह उसे मुआफ़ नहीं करेगा, बंदों के हवाले करेगा। और आखरत में बाप बेटे का, बेटा बाप का नहीं होगा। तो वहाँ ये मत सोचिएगा कि हम वहाँ पर देख लेंगे, समझ लेंगे, वह कोई रास्ता निकाल लेंगे। कोई रास्ता, कोई सबील निकलने वाली नहीं है। जो है अल्लाह के रसूल ने कहा कि दुनिया में ही ले देकर मामला ख़त्म करो। ये बहुत अहम चीज़ है। एक और अहम दुआ है, बहुत प्यारी दुआ है, मैं थोड़ी तफसील के साथ इसके पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ। ये अबू दाऊद इब्ने माजा की रिवायत है, सुबह शाम के अस्कार में शामिल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जो दुआ मांगते थे, इतनी जामे दुआ है। सहाबा से भी आपने कहा था सल्लल्लाहु अलैहि आफिया, के तुम अल्लाह तबारक व तआला से आफियत का सवाल करो। आफियत का मतलब क्या होता है? आफियत अगर आप देखेंगे, सारी चीज़ें आ जाती है। आपका अकीदा दुरुस्त हो, आपके मामला दुरुस्त हो, आपका लेन देन, आपकी तजारत, आपके लोगों के साथ मामला, तमाम चीज़ें दुरुस्त होना चाहिए, तभी आपको आफियत मिलने वाली है, वरना आफियत नहीं मिलने वाली है। आफियत उसी वक्त होगी जब तमाम उमूर की तरफ से, जैसा कि इस दुआ के आखिर में भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी कि हर तरफ से मेरी हिफाजत कर, ऊपर से, नीचे से, दाएं से, बाएं से, आगे से, पीछे से, ये आफियत का ही मसला है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखाई सुबह शाम के अस्कार में, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ्वा वल आफियत फिद दुनिया वल आखिरा, कि अल्लाह मैं तुझसे अफ्व, मुआफ़ी का सवाल करता हूँ, आफियत का सवाल करता हूँ, दुनिया और आखरत में, दुनिया में भी आखरत में भी, दोनों चीज़ों के अंदर है। इतनी जामे दुआ है कि अगर इसी एक दुआ के मुतालिक बंदा गौर करे, समझ लेगा कि पूरा दीन इसके अंदर आकर सिमट गया है। अल्लाफ़ यानी अल्लाह तबारक व ताला से मुआफ़ी तलब करना, ये एतराफ़ है कि अल्लाह मैं खताकार हूँ। जो इबादत का हक होना चाहिए, बंदगी का हक होना चाहिए, नहीं अदा कर रहा हूँ। उसके अलावा भी गुनाह इंसान होने की बुनियाद पर सरजद होते हैं, मैं भी उसी के अंदर शामिल हूँ। कुल्लु बनी आदम खता, आदम की तमाम औलाद बड़ी खताकार, बड़े बहुत गुनहगार है, मैं भी गुनहगार हूँ। मैं यकीनन खताकार, लेकिन तू गफ्फार है, तू सत्तार है, पर्दापोश है। तो अल्लाह तबारक व ताला से अफो का, आप लैलतुल कद्र की सबसे बेहतरीन दुआ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई क्या है? अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवन तुहिब्बुल अफ्वा फाफ़ु अन्नी, कि अल्लाह तू बड़ा मुआफ़ करने वाला है और मुआफ़ी को पसंद करता है, यानी मुआफ़ करना अल्लाह को महबूब है। और जो चीज़ अल्लाह को महबूब है, उसी महबूब तरीन चीज़ के जरिए अल्लाह से दुआ मांगी जा रही है। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ्वा, अल्लाह मैं मुआफ़ी का सवाल करता हूँ। और अल्लाह जब तक गुनाह मुआफ़ नहीं करेगा, हमारे मामलात हल नहीं होंगे, या दुनिया में या आखरत में। और आज ये जो बारिश
जिसके बारे में हम तरस रहे हैं वो खातिर खा बारिश नहीं उतर रही है, ये भी दरअसल हमारे गुनाह हमारी खता का नतीजा है। हम वो एहतमाम नहीं कर रहे हैं तौबा इस्तगफार का, और तौबा इस्तगफार के साथ साथ अपनी गलतियों की इसलाह का। ये नहीं कि आप एक तरफ तौबा कर रहे हैं इस्तगफार कर रहे हैं दूसरी तरफ वही काम कर रहे हैं, रात को पी ली सुबह को तौबा कर ली रिंद के रिंद रहे हाथ से जन्नत न गई, ऐसा नहीं है। बल्कि हमें उन तमाम चीज़ों को जो कि अस्कार की शक्ल में तौबा इस्तगफार की शक्ल में एहतमाम के साथ साथ उन तमाम उमूर के पर भी तवज्जो देना है जो हमारे तौबा इस्तगफार को बेमाना बेहैसियत कर देते हैं। यानी जबान से कह रहे हैं, किरदार दिल ये तमाम चीज़ें उसके बारे में तैयार नहीं है, बल्कि सिर्फ जबानी जमा खर्च है और ऐसे कुछ होने वाला नहीं है। हम जबानी जमा खर्च कर रहे हैं तो वही हमारे साथ हो रहा है, जबानी तौर पर पढ़ रहे हैं तो जबान पर रह जा रहा है, दिल के पर असर नहीं कर रहा है और अल्लाह के यहाँ उसके असरात और उसकी बरकत भी जाहिर नहीं हो रही है। तो ये है अल अफवा वल आफिया, आफियत। आफियत इंसान सबसे बेहतरीन नेमत जो उसको अता की गई दुनिया के अंदर आफियत है। यानी वो आफियत में रहे, किसी के साथ उसका तनासा ना हो, किसी के साथ लेन देन ना हो, किसी के साथ ऐसा मामला ना हो इसकी बुनियाद के पर फंसा बहुत सारे लोग हैं, जिस्मानी तौर से आफियत में नहीं है, बीमारियां हैं, परेशान हैं, बगैर दवा के ज़िंदगी का गुजारा नहीं है, आफियत नहीं है। बहुत सारे लोग हैं जहनो दिमाग के पर कारोबारी टेंशन बना हुआ है, आफियत नहीं है। बहुत सारे लोग हैं कि दुश्मनों का खतरा लगा हुआ है, पड़ोस में रहने वाले यहाँ तक कि अपने करीबी रिश्तेदारों का खतरा है कि अल्लाह ने मुझे नवाज दिया, मुझे इल्म दे दिया, माल दे दिया या दुनिया की कोई भी इज्जत और शोहरत अदा कर दी, हासिदीन पैदा हो जाते हैं। यही वजह है कि नेमतों को छुपाना चाहिए। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने भी क्या किया था, हजरत यूसुफ को क्या कहा था, जब ख्वाब देखा तो कहा ला तक्सुस रुयाका अला इख्वतिक, अपने भाइयों से इस ख्वाब को मत बयान करना, फयकीदु लका कैदा, वरना तुम्हारे खिलाफ वो मक्कारी करेंगे। यानी दुनिया की नेमतों के मिलने के बाद अपने ही हमारे खिलाफ खड़े होते हैं, इल्म की बुनियाद पर, शोहरत की बुनियाद पर, दौलत की बुनियाद पर, मकाम और इज्जत की बुनियाद पर, किस तरीके से इसे दागदार किया जाए, इल्ज़ाम लगाकर, बोहतान तराशी करके, जिस तरीके से भी। आज अगर हमारे खिलाफ ये हो रहा है तो याद रखिएगा असहाबे किराम की जमात जो दुनिया की सबसे बेहतरीन जमात थी उन्हें नहीं छोड़ा गया। उस जमात को आज तक एक तबका जो रवाफिज़ और शिया का है और मुसलमानों के दरमियान भी जो उनके जुमछल्ले हैं और उनकी फिक्र से आलूदा हैं, वो भी असहाबे किराम के बारे में कुछ ना कुछ कहते रहते हैं, तो फिर उस जमात की तर्ज पर चलने वाले उलमा कहाँ महफूज रहेंगे। ये हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला ना जब इनसे कहा गया, कुछ लोग हजरत अबू बकर सिद्दीक की बुराई बयान करते, सोचिए वो अबू बकर सिद्दीक जिनके बारे में अल्लाह के रसूल ने कहा कि जन्नत के 8 दरवाजे हैं और मुझे यकीन है कि इन 8 दरवाज़ों से अगर किसी को पुकारा जाएगा तो अबू बकर सिद्दीक होंगे। इतना बड़ा एहसास, इतना बड़ा मकाम। और हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कह रहे हैं कि कुछ लोग अबू बकर सिद्दीक की बुराई बयान कर रहे, ऐसे भी होते हैं। तब उन्होंने बहुत प्यारी बात कही थी, कहा कि अब्बा जान तो चले गए, उनके आमाल का सिलसिला मुनक़ते हो गया, लेकिन अल्लाह इन लोगों की बुराई गीबतों की वजह से इल्ज़ाम तराशियों की बुनियाद के पर उन्हें अज्र दे रहा है, उनके अज्र का सिलसिला मुनक़ते नहीं हुआ। तो ऐसे बहुत सारे लोग होते दुनिया में जो नमाज पढ़ रहे होते हैं, इबादत कर रहे होते हैं, नेकियाँ कर रहे होते हैं दूसरों के लिए, यानी हम माली कर रहे हैं दूसरों के लिए, नमाज पढ़ रहे हैं, दुआ मांग रहे हैं, कुरान की तलावत कर रहे हैं दूसरों के लिए, किनके लिए, जिनकी गीबतें करते हैं, जिनकी चुगलियां बयान करते हैं, जिनके बारे में इल्ज़ामात बोहतान तराशियां करते हैं, ये उन लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं। तो सोचिए ये इबादतें, ये ने किया जो हम कमा रहे हैं, हमारे काम आने वाली है या किसी और के काम आने वाली है, बड़ी मेहनत का सरमाया है, इसे ज़ाय मत होने दीजिएगा, वरना क़यामत के लिए एक लाइन लगी होगी। आदमी नमाज रोज़े ज़कात के लिए लेकर आएगा, लेकिन एक लाइन लगी होगी जिनके साथ जुल्म और ज़्यादतियाँ किया होगा, ये लोग भी अपना बदला लेने के लिए आएंगे। दुनिया में नहीं मिल सका, आखरत में उन्हें बदला मिलने वाला है। तो अल-अफ़ु वल-आफ़िया, इसका सवाल अल्लाह तबारक व तआला से करना चाहिए, दुनिया और आखरत में। दुनिया के अंदर भी ज़रूरी है और आखरत, आखरत में सबसे ज़्यादा अहम है कि कहीं आखरत की रसवाई हमारा मुकद्दर ना बन जाए। उसके बाद है अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ़्वा वल आफ़ियत फ़ी दीनी व दुनियाया व अहली व माली, उसी की तफसील है कि अल्लाह मैं तुझसे अफ़्व मुआफ़ी का, आफ़ियत का सवाल करता हूँ, फ़ी दीनी, अपने दीन के बारे में, सबसे पहले दीन के बारे में, मेरा दीन किसी तरीके से बिगड़ना नहीं चाहिए, मेरा अकीदा बिगड़ना नहीं चाहिए, मेरा मनहज बिगड़ना नहीं चाहिए, सबसे अहम चीज़ यही है। और हमारे नज़दीक ये बेमाना बेहैसियत होते जा रहा है,
कि हम अपने बच्चों के पर, अपनी जमात के पर, अकीदे के बारे में मेहनत नहीं करते, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया ने सबसे ज्यादा अकीदे के पर मेहनत की है। यही बीज है, यही बुनियाद है, ये दुरुस्त है तो इंशाल्लाह देकर मामलात के पर उसके असरात होंगे। ये अगर बिगड़ा हुआ है तो उसके असरात भी देकर तर मामलात के अंदर होंगे। आज आप देखिए कि जितने भी दती गुमराह जमाते हैं, आखिर इन लोगों के यहाँ पर मामलात के अंदर खराबियाँ क्यों पाई जाती है? चोर दरवाजे से आपके सूद को हलाल कर देंगे, आपकी हराम कमाई को हलाल कर देंगे, क्यों? उसकी वजह यह है कि इनको अल्लाह के बारे में जो अकीदा डर होना चाहिए नहीं है। एक आदमी आता है, एक औरत आती है, सवाल करती है, मेरा शौहर इंतकाल कर गया, वो शराब बेचा करता था, मैं उसकी प्रॉपर्टी लेने के लिए तैयार नहीं हूँ, बहुत समझाया, बहुत कोशिश की, नहीं माना, मुझे उसकी प्रॉपर्टी नहीं चाहिए। अब यही दीन का मामला, दीन बिगड़ा हुआ है, अकीदा बिगड़ा हुआ है, सीधा सा मसला। अरे कोई बात नहीं है, एक काम कीजिएगा कि आप अपने शौहर की तमाम प्रॉपर्टी को एक यतीम को, मिस्कीन को हिबा कर दीजिए, सदका कर दीजिए, और उसके बाद क्या होगा, वही यतीम या मिस्कीन आदमी इस आदमी के, इस आलिम के, आलिम नहीं कहना चाहिए, जो दीन का सही इल्म नहीं रखता है वो आलिम कहाँ होता है, बल्कि आलिम नुमा कहना चाहिए, आलिम की तरह दिखने वाले, ये अपने मदरसे के अंदर उस प्रॉपर्टी को लेकर चला गया उस यतीम के जरिए। ये हो रहा है, अमली और प्रैक्टिकली चीज़ें आपको बता रहा हूँ कि चंदा लेने में, ताऊन लेने में कोई फर्क नहीं, आप क्या कमाते हैं, क्या खाते हैं, हमको उससे कोई लेना देना नहीं है, बस आप हमारे मदरसे को ताऊन कीजिएगा, आप हमें सपोर्ट कीजिएगा, यह हमारे नसीब का अहमियत रखता है। तुम्हारा सही होना, गलत होना, अकीदे का खराब होना, मनहज का बिगड़ा हुआ ना कोई माना नहीं रखता, आप हमारे साथ आइए। यही मामला आप देखिए कि मुल्क की बड़ी पार्टी का बना हुआ है, आप कितने करप्टेड हैं, हमको उससे कोई लेना देना नहीं, हमारे यहाँ पर आइए, ऐसा आपको धोएंगे, सारी खता, सारे इल्जाम पाक हो जाएंगे। तो हमारे यहाँ भी लोगों ने जमात के अंदर भी मिजाज बना लिया है, आप कितने करप्ट हैं कोई मसला नहीं, हमारे साथ आ जाइए, सारे मामला आपके दुरुस्त हो जाएंगे। और अगर आप हमारे अगेंस्ट हैं तो आप कितने भी पारसा हैं, हम इल्ज़ाम लगाकर तुम्हें बदनाम कर देंगे। वही थ्योरी जो हुकूमती सतह पर है आपको यहाँ ज़मीनी सतह के पर नज़र आएगी। ये अकीदे और मनहज के बिगाड़ का नतीजा है। हमारे नज़दीक वला और बरा, दोस्ती और दुश्मनी अल्लाह के लिए नहीं बल्कि दीन के लिए है। अल्लाह के रसूल कह रहे हैं कि अपने दीन के बारे में अफ़ और आफियत का सवाल करो, तुम्हारा दीन, तुम्हारा अकीदा नहीं बिगड़ना चाहिए। ये हमारे नज़दीक अहमियत रखता है, ये नहीं कि दुनिया के बारे में हम अपने अकीदे, अपने ईमान को बेच डालें, उसके बाद फिर दुनिया आया और मेरी दुनिया की इसलाह कर, इंसान दुनिया में रहते हुए उसकी इसलाह करे, उसके बारे में अफ़ और आफियत का सवाल करे। इंसान दुनिया में रहते हुए बहुत सारी चीज़ों से दो चार होता है, उसे कारोबार की ज़रूरत पेश आती है, रिश्तेदारों की ज़रूरत है, पड़ोसियों की ज़रूरत है, दोस्तों अहबाब की ज़रूरत है, ये तमाम चीज़ों के अंदर आफियत का सवाल कर रहा है। मेरे दोस्त बेहतर हों, मेरी तजारत बेहतर हो, इसलिए कि जो कमाऊँगा वो उसी की बुनियाद के ऊपर इबादत होगी, और जब तक मेरी कमाई, मेरी इनकम सही नहीं होगी, मेरी इबादत सही नहीं होगी। हर जगह आफियत का सवाल, इतना जामे लफ्ज अल्लाह के रसूल ने बताया, इतनी जामे दुआ जो तमाम चीज़ों को समेटे हुए है, दुनिया के बारे में, दीन के बारे में, व अहली व माली, बंदे को फिक्र होती है अपने अहल की, अपने बीवी बच्चों की, और सबसे बड़ी फिक्र है कि हमारी औलाद ये बदअकीदा ना हो, इनका अकीदा, इनका मनहज खराब ना हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी ज़ुर्रियत के बारे में, अपने अहल के बारे में अल्लाह से सवाल कर रहे हैं, दुआ मांग रहे हैं, व जुनूबनी व बनी अन्ना अबुदल असनाम, कि अल्लाह मुझे और मेरी ज़ुर्रियत को बुतों की इबादत से महफूज रख, बचा के रख। क्या ये सोच सकता है कोई कि हज़रत इब्राहीम और उनकी औलाद ये बुत परस्ती करेगी? जो बुत शिकन थे, बुतों को तोड़ने वाले, उसके खिलाफ दावत देने वाले, नामुमकिन है। लेकिन डर फिक्र है कि मेरे साथ साथ मेरी ज़ुर्रियत का और मेरी आलो औलाद का अकीदा ना बिगड़े, वो दीन के पर सही तौर के पर कायम रहे। वह माली और मेरा माल, माल बहुत अहम है। अल्लाह के रसूल ने कहा कि लिकुल्ली उम्मतिन फितना व फितनतु उम्मती अलमाल, हर उम्मत के लिए आजमाइश के तौर के पर कोई ना कोई चीज़ रखी गई, और मेरी उम्मत की आजमाइश माल की शक्ल में है। और आप देख रहे हैं कि माल कितना बड़ा फितना बना हुआ है। इसी बुनियाद पर भाई बहनों के दरमियान, भाइयों के दरमियान, रिश्तेदारों के दरमियान, दोस्तों कहाँ नहीं, जमात के अंदर सारा फितना माल की बुनियाद पर पैदा हो रहा है। तो बहुत अहम चीज़, बंदा इस फितने से बचने की कोशिश करे। और इसी लालच में हलाल और हराम की तमीज़ खो देते हैं, और ये नहीं सोचते कि जिस माल के बारे में अल्लाह सवाल होगा, मीनाइनक तसबा वफीमान फका, माल कहाँ से कमाया, कहाँ खर्च किया, इनकम के बारे में और आउटगोइंग के बारे में, हर चीज़ के बारे में सवाल होगा,
हम कैसे जवाब देंगे? जब तक इन सवालात के जवाब नहीं देंगे, बंदे के कदम आखिरत में टलने वाले नहीं है। बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। अल्लाह के रसूल ने आगे दुआ मांगी, अल्लाहुमस्तुर औराती व आमिन रवाती, अल्लाह मेरे उयूब के पर पर्दा डाल और मेरी घबराहटों को दूर कर दे, घबराहटों के बारे में मुझे अमन दे। यकीनन सारे आदम की औलाद खताकार है, लेकिन यहाँ अल्लाह से पर्दा पोशी तलब की जा रही है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मन सतर मुस्लिम सतरहुल्लाह फिद दुनिया वल आखिरा, कि अगर कोई मोमिन किसी मोमिन के ऐब की पर्दापोशी दुनिया में करेगा, अल्लाह उसकी दुनिया और आखिरत में पर्दापोशी करेगा। हमारे यहाँ तो प्रचार करने लगते हैं, सही है गलत है दो नंबर की बात, प्रचार करेंगे। एक एक फर्द से मिलकर मालूम पड़ा ऐसा है, सही है गलत है दो नंबर, फौरी तौर के पर शर के दाई बन जाते हैं, खैर के दाई नहीं बनते। किसी की खूबियां नहीं बयान करेंगे जाकर, मालूम पड़ा उसने ऐसा किया है, उसने ये नेक काम किया, ये अच्छा काम किया, नहीं उसने ये किया है, ताकि उसकी सारी अच्छाइयों के पर पर्दा डाला जा सके। ये मुनाफिकीन का काम था और आज भी की मुनाफिकीन के तर्ज अमल कर चलने वाले वही काम करते हैं, खैर नहीं शर के दाई होते हैं, शर फैलाने के लिए काम करते हैं और उसके लिए नुमाइंदगी करते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह तलब की कि अल्लाह मेरे उयूब के पर पर्दा डाल और वह आमिन रवाती, घबराहट खौफ दुश्मनों के बारे में, हुकूमत के बारे में हमको ख़तरा है, वह हमारे हुकूक के पर मुख्तलिफ किस्म पर मुख्तलिफ ज़रिए से हमला कर रही है, मुख्तलिफ कवानीन के ज़रिए हमको तंग करने की कोशिश कर रही है और हमारे हुकूक के पर नाजायज़ तौर के पर पंजा कसने की कोशिश कर रही है। बहुत सारे खतरात, माल के बारे में ख़तरा होता है कि माल जो तिजारत हम कर रहे हैं कहीं किसी किस्म के नुकसान का शिकार ना हो जाए, कहीं इसके पर कोई आफत ना आ जाए, कोई मुसीबत ना आ जाए, कोई ऐसी बात ना पैदा हो जाए जिसकी बुनियाद के पर हमारी तिजारत ठप हो जाए, ऐसे बहुत सारे खतरात हैं। वहफ़नी, अब आखिर जुमला क्या है, वहफ़नी मिन बैन यदय्य व मिन खल्फी, अल्लाह मेरे आगे मेरे पीछे, व आई यमीनी मेरे दाएँ, व आई शिमाली मेरे बाएँ, व मिन फौकी मेरे ऊपर, तमाम जगहों से तेरी हिफाजत फरमा, व आऊज़ु बि अज़मतिक अन उक़्तल मिन तहती, और मैं तेरी अजमत के साथ पनाह में आता हूँ कि मुझे नीचे से हलाक कर दिया जाए, जलजला आ जाए, इंसान एक्सीडेंट का शिकार हो जाए, कोई ऐसी चीज़ नीचे आ जाए कि जिसकी बुनियाद के पर इंसान के साथ कोई हादसा पेश आ जाए। बहुत जामे तरीन दुआएँ हैं सुबह शाम के असकार में। ये मैंने चंद दुआओं का तस्करा किया, मेरे बयान करने का मकसूद ये था, एक तहरीक देना था कि सुबह शाम के जो असकार है, अलहम्दुलिल्लाह जमीयत अहले हदीस धुलिया की तरफ से इसे आपके लिए पेश भी किया गया है, आप इसे पढ़िए। ये पढ़ने के लिए, पढ़ने के साथ अमल करने, गौर करने और इसके जो फवायद हैं सही तौर के पर हासिल करने के लिए, ये बहुत बड़ी चीज़ है और ये सदका जारिया की एक शक्ल भी है कि बंदा इन चीज़ों के पर अमल करे, दुनिया में भी फ़ायदा होगा, दूसरे लोगों को भी फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह हमें इस तरह के असकार और उसके अलावा भी देगा असकार दुआएँ जो हैं, इन तमाम चीज़ों के अहतमाम के साथ इसके माना और मफाहीम शराइत तकादों को समझने की तौफीक दे और इसके ज़रिए अल्लाह हमें जिन चीज़ों को सिखाना चाहता है उन तमाम चीज़ों को सीखने और उनके तकादों को पूरा करने की तौफीक दे। हर तरीके से इन अस्कार के अंदर जो खैर व बरकात की दुआएं हैं, शुरूर फितन से बचने के मुतालिक पनाह तलब की गई है, वो तमाम चीज़ें हमें अता फरमा, आमीन। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ानी वैयाकुम बिलायाति व ज़िक्रिल हकीम, इन्नहु तआला जव्वादुन करीमुन मलिकुन गफूरुर रहीम।